Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا أيها الناس إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله السميع العليم بوجهه الكريم والسلطان القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا
إنه هو السميع البصير. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ مالک الالام وذو الجلال والاکرام کے لیے ہے. اس رب اکبر کی مختصر سی تعریف اور تحلیل بیان کرنے کے بعد لا تعداد بے شمار درود و سلام نبی سلطان امام الانبیاء امام الختم الرسل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک پر ہوں. سامعین محترم، نبی علیہ السلام کے جو صحابہ ہیں، میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں. میرے آقا فرماتے ہیں کہ لا تسبوا اصحابی، کہ میرے صحابہ کو گالی مت دو. من احبہم، جو میرے صحابہ سے محبت کرے گا، فقط احبنی، اس نے اس طرح کیا جیسے مجھ محمد سے محبت کی ہے. ومن ابغضہم، اور جو میرے صحابہ سے بغض رکھے گا، فقط ابغضنی، اس نے ایسے کیا جیسے مجھ محمد سے بغض رکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ومن اذاہم، جو میرے صحابہ کو تکلیف پہنچائے گا، فقد اذانی، اس نے اس طرح کیا جیسے مجھ محمد کو تکلیف پہنچائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. میرا دل یہ چاہتا ہے کہ آج میں تھوڑا شان صدیق اکبر بیان کروں. کون ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، میرے آقا علیہ السلام کے سسر امی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ مطہرہ کے والد گرامی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ یہ جہاں لیٹے ہیں ان کی قبر پر کروڑوں رحمت نازل فرما. میرے آقا علیہ السلام جب معراج میں تشریف لے گئے، 15ویں پارے میں اللہ فرماتے ہیں، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا إِنَّهُ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے حبیب کو رات کے کچھ قلیل حصے میں. میرے آقا علیہ السلام جنت کا مشاہدہ بھی کر کے آئے، جہنم کا مشاہدہ بھی کر کے آئے. میرے آقا علیہ السلام رات کے کچھ قلیل حصے میں جنت کی آسمانوں کی سیر کر کے آئے، سدرۃ المنتہیٰ تک ہو کے آئے. میرے آقا جب واپس آتے ہیں تو راستے میں ابو جہل مل پڑتا ہے. میرے آقا فرماتے ہیں، ابو جہل تو جانتا ہے آج میرے اللہ نے مجھے راتوں رات آسمانوں کی سیریں کرائی ہیں. ابو جہل میرے آقا علیہ السلام کا مذاق اڑاتا ہوا بھاگتا بھاگتا غار یار کے پاس پہنچ جاتا ہے. کہتے ہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالی، کیا تو اس چیز کو مانتا ہے کہ نہیں مانتا کہ ایک انسان ہو کر، بشر ہو کر آسمانوں کے جانے کی باتیں کرے، آسمانوں کے پر جانے کی باتیں کرے اور دعوے کرے کہ میں جنت بھی دیکھ کے آیا ہوں، جہنم بھی دیکھ کے آیا ہوں، کیا تو اس چیز کو مانتے کہ نہیں مانتا؟
वो काफर होकर बशर कहता है, आज का मुसलमान होकर नूरी कहता है। अल्लाह का कुरान कहता है कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम युहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद। ए मेरे हबीब मुहम्मद अलैहिस्सलाम, कायनात के लोगों से फरमा दीजिए अना बशरुम मैं तो इंसान हूँ, मिस्लुकुम तुम जैसा, यूहा मुझ पे वही आती है तुम पर वही नहीं आती। मेरे आका अलैहिस्सलाम को मेरे अल्लाह ने सैयदुल बशर बनाकर भेजा। अबू जहल कहते हैं अबू बकर तुम मानेगा कि नहीं मानेगा। अबू बकर पूछते हैं ये बता तुझे कहने वाला कौन है। अबू जहल कहते हैं तेरा यार मुहम्मद कहता है। तो अबू बकर कहते हैं फिर सुन ले अबू बकर की जबान से आमन्ना व सद्दकना, अगर मेरे मुहम्मद की जबान से निकली है बात तो मेरा मुहम्मद कभी झूठ नहीं बोलता। काबा के रब की कसम है अगर मेरे आका ने कहा है तो अबू बकर इस पर ईमान भी लाता है और उसकी तस्दीक भी करता है। कौन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु। मेरे आका अलैहिस्सलाम बीमार हैं, अलालत में हैं, मेरे आका से नमाज नहीं पढ़ाई जा रही। अम्मा आयशा को कहते हैं मुरू अबा बकरिन फलियुसल्ली बिन्नास। ए आयशा अबू बकर से कहो मेरे मुसल्ले पे खड़े हो के सहाबा को जमात कराएं। अम्मी आयशा कहने लगी अकली सलातुस्सलाम मेरे बाबा बड़े नरम दिल के हैं, अगर आपको मुसल्ला रसूल पे नहीं देखेंगे रह नहीं सकेंगे। उमर सख्त दिल के, आप उमर से कह लीजिए मेरे आका गुस्से में आते हैं और फरमाते हैं मुरू अबा बकरिन फलयुसल्ली बिन्नास। ए मेरी आयशा अबू बकर के सिवा कोई भी मेरे मुसल्ले पे खड़ा नहीं हो सकता। ये शाने सिद्दीक अकबर है। मेरे आका अलैहिस्सलाम की जिंदगी में 17 नमाजें पढ़ाने का शरफ मिला तो किसको मिला है? अबू बकर को मिला है। हम अली को भी मानते हैं, अली की इज्जत को भी मानते हैं, लेकिन अली का नंबर आता है अबू बकर के बाद आता है। काबा के रब की कसम है अगर मेरे आका अलैहिस्सलाम अबू बकर को ना कहते, अगर अमीर बनाना होता खलीफा अव्वल बनाना होता मेरे आका कभी ना फरमाते मुरु अबा बकर। मेरे आका फरमाते मुरु अलीउन फलयुसल्ली बिन्नास। मेरे आका फरमाते आयशा अली से कहो मेरे मुसल्ले पे खड़े होकर जमात कराए। ये निशानियां थी उम्मत के लिए। मेरे आका बताना चाहते थे कि अबू बकर अगर मेरे बाद कोई खलीफा बनेगा तो वो कौन बनेगा? अबू बकर सिद्दीक बनेगा रज़ी अल्लाह तआला। मेरे आका अलैहिस्सलाम को जब जहाद के लिए सामान की ज़रूरत पड़ती है मेरे आका फरमाते हैं चाहे जहाद के लिए सामान लेके आए। उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में ख्याल आता है, कहते हैं आज मैं अबू बकर को नेकी में पीछे छोड़ जाऊंगा। उमर तो क्या सोचता है अबू बकर को कैसे नेकी में पीछे छोड़ सकता है। उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इन लोगों के दिलों में मोहब्बत थी नेकी में बढ़ने की। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत का बहुत ज़्यादा करते थे, मोहब्बत करने वाले ये सहाबा आगे नेकी में बढ़ने वाले। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी मस्जिद में कहा इजलिस, एक सहाबी ने जब लफ्ज़ सुना के बैठ जाओ वो जूते मुँह बैठ जाता है। ये अताते मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा जहाद के लिए सामान लेके आओ, पैसे की ज़रूरत है। उमर बिन हदाब कहते हैं आज मैंने अबू बकर को पीछे छोड़ देना है। घर में जाते हैं आधा सामान कर का लेके मेरे आका की खिदमत में पेश कर देते हैं। मेरे आका फरमाते हैं ए उमर क्या लेके आया है और क्या छोड़ के आया है? मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं उमर क्या छोड़ के आया अपने घर के लिए? उमर
फरमा दे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, आधा माल अपने घर के लिए छोड़ आया हूँ और आधा आपकी खिदमत में पेश कर दिया है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने देखा अबू बकर आ रहे हैं। मेरे आका अलैहिस्सलाम पूछते हैं, ए अबू बकर क्या छोड़ के आए और क्या ले के आया है? अबू बकर कहते अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत को घर छोड़ के सब कुछ आप पर कुर्बान कर दिया। कौन अबू बकर सिद्दीक? इस हालत में मेरे अल्लाह फरमाते हैं, ए जिब्रील जा मेरे मोहम्मद पे कुरान नाजिल फरमा। मेरे मोहम्मद से पूछ तो सही, ए मोहम्मद अलैहिस्सलाम, क्या अबू बकर इस हालत पे मुझ पे राजी है कि नहीं राजी? कौन पूछ रहा है? कायनात का रब पूछ रहा है, ए मेरे मोहम्मद अलैहिस्सलाम, पूछो अबू बकर से क्या इस हालत पे मुझ पे राजी है कि नहीं राजी। अल्लाह का कुरान कहता है, रजी अल्लाहु अन्हुम व रजुअन, अल्लाह उन पर राजी है और वो अल्लाह पर राजी हैं। अल्लाह उन पर राजी और वो रब पर राजी। कौन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्। मेरे आका अलैहिस्सलाम जब हिजरत के लिए गए, अपना यार हिजरत सुन चुना तो किसको चुना? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को चुना। मेरे आका अलैहिस्सलाम हिजरत करके मक्के से मदीने की तरफ जा रहे हैं। जाते जाते मेरे आके के पाँव में कांटा चुभ जाता है, खून से मेरे आका का पाँव मुबारक भीग जाता है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मेरे आका अलैहिस्सलाम को अपने कंधों पे बिठा कर गारे हिरा तक पहुँचा देते हैं। यहाँ फतह मक्का का मौका है। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, खाना काबा के अंदर बैतुल्लाह के अंदर 360 बुत हैं। मेरे आका फरमाते हैं, ए अली मेरे कंधों पर खड़े होकर इन बुतों को तोड़ दो। अली फरमाने लगे, आका अलैहिस्सलाम मैं भला आपके कंधों पर कैसे खड़ा हो सकता हूँ, आप मेरे कंधों पर खड़े हो। मेरे आका ने फरमाया, ए अली तू नबूवत के बोझ को नहीं उठा सकता। अबू बकर ने नबूवत के बोझ को उठा कर दिखा दिया। कौन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने अमीरे हज बना कर भेजा तो किसको भेजा? अबू बकर सिद्दीक को भेजा रज़ी अल्लाह ताला अन्। इधर एक मुझे वाक्या याद आया, नबी अलैहिस्सलाम के एक बरगदीजा सहाबी, उनका नाम है नामी इसमें गरामी, इस वक्त मेरे जहन में नहीं आ रहा। उनका नाम मेरे जहन में निकल गया है इस वक्त। मेरे आका अलैहिस्सलाम और वो सारे सहाबा मस्जिद नबवी के अंदर बैठे हैं। उनका नाम था अबू ज़र गफ़ारी। मेरे अल्लाह ने मेरे जहन में डाल दिया, अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। ये सारे आठ के आठ सहाबा मस्जिद नबवी के अंदर बैठे हैं। मेरे आका अलैहिस्सलाम का ये सहाबी, इतना बरगजीदा सहाबी, मेरे आका पे अपनी जाने लुटाने वाला सहाबी, मेरे आका अलैहिस्सलाम का वसाल हो गया। कुछ अरसे के बाद इस सहाबी का भी बीमारी की वजह से हालात खराब होने शुरू हो गए। अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी बीवी के साथ अपने दवा दारू के लिए दूर निकल जाती हैं। दूर निकल जाके जब वापसी पे आती हैं दवा दारू लेकर, तो अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तबीयत नासाज़ होती जा रही है। अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर मौत की गशियाँ आ रही हैं। उनकी बीवी तसव्वुरात की दुनिया में पहुँच जाती हैं। अगर अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कुछ हो गया तो मैं औरत साथ क्या करूँगी? मेरे आका अलैहिस्सलाम के इस जानशीन की आंख खुलती है, देखता है मेरी बीवी रो रही है, कहता है अल्लाह वाली क्यों रो रही है? कहती है मेरे दिन में ये ख्यालात आ रहे थे, मेरे प्यारे मेरे जानशीन मेरी मोहब्बत के साहबी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साहबी, मुझे ये तसव्वुर आ रहा था अगर आपको कुछ हो गया तो मैं आपके जनाजे का आपके कफन दफन का कैसे बंदोबस्त करूँगी? तो कहने लगे अल्लाह की बंदी क्यों परेशान होती है? मैं और सात सहाबा, हम आठ सहाबा मस्जिद
हस्से नबवी में बैठे थे। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि तुम आठ सहाबा में से एक सहाबी की मौत आएगी तो जंगल में आएगी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि सहाबा का इतमाद मेरे आका अलैहिस्सलाम पर किस कदर ज़्यादा था कि मेरे आका अलैहिस्सलाम जो कहते वो मानते, अपनी जान तक कुर्बान कर देते। मेरे आका अलैहिस्सलाम की जान कुर्बान कर देते। राणा साहब आ गए हैं, मेरे से बोलना मुश्किल हो जाएगा ज़रा। अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहने लगे, हम सात आठ सहाबा मस्जिद नबवी में बैठे थे, मेरे आका ने फरमाया तुम में से एक शख्स ऐसा होगा जिसकी मौत जंगल में आएगी। वो सात सहाबा कोई तबई मौत फौत हो गए, कुछ अब मैदान जहाद में फौत हो गए, बचा सिर्फ मैं हूँ और मुझे मुहम्मद की ज़ुबान पर यकीन है वो मैं हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ये सहाबी अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। अल्लाह को प्यारे होने से पहले कहते हैं कि मेरे आका ने फरमाया था कि मुसलमानों का एक बहुत बड़ा गुरोह आएगा जो इस सहाबी का के नमाज़ा जनाज़ा पढ़ाएगा। जब इनकी रूह प्रवास कर जाती है, इनकी बीवी बाहर निकलती हैं, देखते हैं दो शख्स आ रहे हैं। जब ये करीब पहुंचते हैं तो पूछते हैं, बीबी तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो कहते हैं, अल्लाह की बंदी, हम नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी हैं, हमारे अमीर अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हमें हुक्म दिया है कि अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ढूंढ के लाओ, हमारे साथ एक बहुत बड़ा काफिला भी पीछे आ रहा है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि सहाबा नबी अलैहिस्सलाम की बात पर मर मिटने वाले थे, मेरे आका अलैहिस्सलाम की बात पर कुर्बान होने वाले सहाबा थे। इसलिए मेरे आका ने फरमाया ला तसुबू असहाबी, मेरे सहाबा को गाली मत देना, मन अहब्बहुम फकद अहब्बनी, जो मेरे सहाबा से मोहब्बत करेगा फकद अहब्बनी, वो इस तरह करेगा जैसे मुझ मोहम्मद से मोहब्बत करता है। और मन अबगज़हुम, जो मेरे सहाबा से बगज़ रखेगा वो ऐसे करेगा फकद अबगज़नी, इस तरह करेगा जैसे मुझे मोहम्मद से बगज़ रखता है। वमन अज़ाहुम, जो मेरे सहाबा को तकलीफ देगा फकद अज़ानी, वो इस तरह ही करेगा जैसे मुझ मोहम्मद को तकलीफ पहुँचाएगा। अल्लाह ताला हमें सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की ज़िंदगी अपनाने की तौफीक अता फरमाए। मैं इन्हीं अल्फाज पर इत्तफाक करता हूँ, जनाब मोहतरम जनाब रान शफी खान साहब सुरी साहब को दावत देता हूँ कि वो आएँ और कुरान हदीस का दर्स इरशाद फरमाएँ। जज़ाकअल्लाह।